हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बताने जा रहे हैं सी एनिमल्स नेम। फिश, FISH, फिश। फिश मैंने मछली। टॉर्टाइज, TORTOISE, टॉर्टाइज मीन्स कछुआ। क्रोकोडाइल, CROCODILE, क्रोकोडाइल मैंने मगरमच्छ। PEN GUIN, पेंगुइन मैंने पेंगुइन। DOLPHIN, डॉल्फिन मैंने डॉल्फिन। WALRUS, वालरस मैंने वालरस। PRAWN, प्राउन मैंने झींगा। ऑस्टर, OYSTER, ऑस्टर मैंने ऑस्टर मैंने शिप। STARFISH, स्टारफिश मैंने स्टारफिश। FROG, फ्रॉग मैंने मेढक। CRAB, क्रैब मैंने केकड़ा। OCTOPUS, ऑक्टोपस मैंने ऑक्टोपस। ऐसे सी एनिमल्स नेम बताने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छा लगे तो शेयर भी करें।